देखते हैं कि ऑस्कल्टेट की क्या हिंदी मीनिंग होती है और ऑस्कल्टेट के सिनोनिम्स क्या क्या हो सकते हैं। पहले तो दोस्तों प्रोनाउंसिएशन ले लेते हैं ऑस्कल्टेट का। ऑस्कल्टेट, ऑस्कल्टेट, ऑस्कल्टेट। अगर ऑस्कल्टेट की हिंदी मीनिंग की बात करें तो होता है सुनकर निरीक्षण करना या चिकित्सीय श्रवण। ऑस्कल्टेट की क्या हिंदी मीनिंग होती है? सुनकर निरीक्षण करना या चिकित्सीय श्रवण। अगर ऑस्कल्टेट के सिनोनिम्स की बात करें तो होता है लिसन या एग्जामाइन। ऑस्कल्टेट के क्या सिनोनिम्स होते हैं? लिसन या एग्जामाइन। अब मेरे पास एक एग्जांपल है दोस्तों, से देख लेते हैं कि द डॉक्टर ऑस्कल्टेटेड द पेशेंट्स लंग विथ अ स्टेथोस्कोप। डॉक्टर ने स्टेथोस्कोप से मरीज के फेफड़ों को सुनकर निरीक्षण किया। तो देखिए द डॉक्टर मतलब डॉक्टर ने, ऑस्कल्टेटेड, ऑस्कल्टेटेड मतलब सुनकर निरीक्षण किया, द पेशेंट्स लंग मरीज के फेफड़े को, विथ अ स्टेथोस्कोप एक स्टेथोस्कोप के साथ। डॉक्टर ने स्टेथोस्कोप से मरीज के फेफड़े का सुनकर परीक्षण किया। तो इस सेंटेंस में ऑस्कल्टेटेड का मतलब है सुनकर, सुनकर निरीक्षण करना। ऑस्कल्टेटेड क्या क्या मतलब है? सुनकर निरीक्षण करना। ये था दोस्तों ऑस्कल्टेटेड के बारे में। ऐसे ही डेली यूज वर्ड्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।